कभी कब्रिस्तान जाकर देखा है जहां मिट्टी के नीचे ऐसे लोग सोए हुए हैं जो कभी हंसते थे, चलते थे, ख्वाब देखते थे और आज सिर्फ एक खामोश मिट्टी का ढेर है, कफन में लपटे हुए, ना खाला है, ना बाप, ना दोस्त। बस आमाल हैं जो या तो रोशनी बने होंगे या कब्र की दीवारें तंग कर रहे होंगे। हमने सोचा कि हमारा क्या बनेगा। कभी रात को रोते हुए अल्लाह को पुकारा, कभी सजदे में गिरकर माफी मांगी। नहीं ना, हम समझते रहे कि वक्त है, मगर मौत वक्त नहीं देखती। बस आ जाती है अचानक खामोशी से और फिर सिर्फ अफसोस रह जाता है। लेकिन इस वक्त कोई सुनने वाला नहीं होता, ना माँ, ना दुनिया, ना वक्त, बस अल्लाह। अगर उससे भी दूर हुए तो फिर कुछ नहीं बचेगा।